अगर आपको कानों में आवाज़ें आती हैं तो इसको एक्यूप्रेशर थेरेपी का प्रयोग करके आप ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है कि जो आपका स्मॉल फिंगर है, इसमें जो मिडिल जॉइंट है, ये वाला जो मिडिल जॉइंट है, इसमें आपको इस तरह से एक पेपर टेप होगा जिसके ऊपर मेथी के कुछ दाने लगाए हुए हैं। इसको इस मिडिल जॉइंट के चारों तरफ इस तरह से आपको लगाना है। देखिए, इस तरह से लगाने के बाद आपको इसको 3 से 5 मिनट के लिए प्रेस कीजिए और रात भर के लिए छोड़ दीजिए। इस तरह से आप 1 से 2 महीने करते हैं तो देखेंगे कि आपके जो कान में आवाज़ आती है वो ठीक होने लगती है। थैंक यू सो मच। आप स्वस्थ रहें, अपना ध्यान रखें।